गाइस, कैसे हो? वेलकम टू माय न्यू वीडियो। गाइस, आज के दिन में पता करने वाला हूँ ट्रक का चिप कोड। और गाइस, आज की वीडियो में हम ट्रक का चिप कोड पता करने वाले हैं। तो फटाफट से हम अपने KTM को मंगा लेते, जैसे मेरे पिछली वीडियो में हमने KTM की चिप कोड चल था। तो फटाफट से KTM को बुला लेते। मैंने आवाज फुल रखी थी कि 1290 1290 और 1290 ही। भाई इसका इंजन ना बहुत ज़्यादा पावरफुल होता है। उस फटाफट से चलते हैं। अब हमें जाना, मुझे एक मिशन मैप मिला था, वहाँ पे आ रहे। ये कितनी तेज चला रहे हैं, KTM से भी ज़्यादा तेज चला रहे हैं। और ये मैंने स्लो मोशन मारी। भाई साहब, KTM की स्पीड ही अलग है। फटाफट चलते हैं। और आप तब तक प्लीज़, अगर आपने मेरी वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक कर दो। सब्सक्राइब भी नहीं किया, वो कर देना यार, प्लीज़ कर देना। तो मेरी वीडियो पे लाइक तो बिल्कुल नहीं आ रहे हैं। सब्सक्राइबर बीच बीच में आ जाते हैं, पर लाइक तो बिल्कुल भी नहीं आ रहे। प्लीज़ गाइस, जो भी अब मेरी वीडियो देख रहे हैं, प्लीज़ लाइक करो, सब्सक्राइब करो, मेरी वीडियो शेयर करो यार, प्लीज़। फटाफट चलते हैं हम। यहाँ पे ही है ना गाइस। कुछ लोग मुझे देखना बंद कर गए इंडिया में। 33.5% सिर्फ इंडिया के देख रहे, तो तब भी मैं कहता हूँ मेरी वीडियो शेयर करो। और अमेरिका के बंदे मुझे 1.5 देख रहे हैं। गाइस, अमेरिका के और इंडिया के बंदे प्लीज़ मेरी वीडियो शेयर करो, प्लीज़ यार। और भाई, मेरी KTM को पता नहीं क्या हो गया, अक्चब की छाती से तरह तरह तरह। और हम बातें करते करते बहुत ज़्यादा करीब पहुंच गया। ये लड़की थी, और बड़ा मार मार चुंबड़ बना दूँ तो कल होंगे। और रुक, मैडम। हाँ हाँ मैडम, आपकी आवाज़ को क्या हुआ था अभी? अरे वो पूछ रहे, आप बोलो ना, आपको क्या है? मैडम, आपका पति किधर है? अरे वो मेरा भाई है, मेरी शादी तक नहीं हुई। हाँ, वो किधर है? वो चढ़ी चढ़ा मिलेगा, ठीक है। इसने बोला बोला कहीं और मिलेगा, सबको उधर जाके मिलते हैं। तो उधर जाके मिलते हैं आपको। तो गाइस, अब हम नेक्स्ट लोकेशन पे पहुंच चुके हैं। और यहाँ पे आजा आजा, नहीं टक्कर मार दो। पता नहीं, तो फुटपाथ पे चलते हैं, रोड है यार। वो देखो, फुटपाथ पे चल रहे हैं। क्या आगे ये रहा फिर बोलते इधर मिलेगा। अभी रुकना गंजू, अब गंजा किसको बोल रहा है? तुझे गंजा कर दूंगा, तू भी तो गंजा ही है। अरे मेरा बाल है, उतारो कि तेरी उतारो। अरे भाई बात सुनो। हाँ बोल, मैं किसी के साथ मुंह नहीं मिलाता। अरे भाई, वो क्या बोलते हैं उसको? अरे मुझे नाम नहीं याद आ रहा, क्या बोलते हैं उसको? अरे जल्दी बोल ना, सुबह पटने जाना है उसको। ट्रक, तेरे ट्रक के लिए ना, ट्रक नहीं है उसका। चिप कोड बता देना। पहले मिशन करना पड़ेगा मेरा। बोल, क्या करना पड़ेगा? तुझे मेरे लिए गाड़ी लानी पड़ेगी। अरे रुक रहे यार, कौन सी? मुझे रेड कलर की नहीं होती? हाँ, उसको व्हाइट करके, रंग बिरंगा करके तभी मिलेगी। ठीक है भाई, ठीक है। और ये कह रहा है मुझे गाड़ी लेके आ जो रेड कलर की नहीं, उसे नाम नहीं याद आ रहा, मुझे कमेंट में बताओ। एक रेड कलर की गाड़ी होती है, उसकी फोटो भी भेजती मुझे। शायद लेके देखते हैं।
कौन सी गाड़ी की बात कर रहा है ये? हाँ, ऐसे ये जो लड़की गाड़ी नहीं है, ये वाली है, ये वाली है उसकी। तो चुरा के किधर लेके जाएगा? यहाँ पे भी जाएगा, हमें ही पाएगा। हाँ, तालियां भाई, तालियां बजा देना। भाई आगे के शीशे में मारूंगा ना, मेरी हड्डी पसली क्लैक हो जाएगी। क्लैक क्लैक। आज मैंने गलती से कुरकुरे को तुरतुरे बोल दिया। तुरतुरे। और पता नहीं मुझे क्या हो गया। रिवाज के लिए भाई, इसकी रिवाज भी बहुत ज्यादा फास्ट चल रही। आराम से लेके जाने पड़ेगा। टूटी फूटी तो इसमें मेरा घर जाएगा ना। ये काम करता हूँ, इसको घर के बाहर छोड़ाता हूँ। ये कह रहे हैं घर के पास छोड़ा है ना, तो मैं वहाँ जो चिप कोड SMS कर दूंगा। चलो भाई, इसके घर के पास फटाफट से जोड़ लेते हैं। और एक मस्त सा इधर नहीं मारना है, इधर कट, इधर से इधर ही रिवर्स किया। रुक उसका आगे में घर लल्ला, ये तो उसका घर, ये तो उसका घर। तो मैं इसकी गाड़ी को इधर खड़े कर देता हूँ। शीशो से टूटा। हाँ भाई, इसकी घर की एड्रेस थी। तो आराम से लेके जाता हूँ। ये भाग कर देता हूँ। अब ऐसे बस कर देगा। अरे वो बच गया। ये तो मैंने देख भी लिया। चलो ईमेल मैंने देख लिया। अब उसको चिपको जाने से पहले भाई प्लीज कर देना यार लाइक और सब्सक्राइब। इतनी मेहनत से वीडियो बनाते हो यार, प्लीज कर देना यार। मैं रो पड़ा माँ। और ट्रक का चिप कोड है 12 मतलब 12 2 बार टाइप करना। हमारा ट्रक आ गया। इसका रेनबो कलर कर सकते हैं क्या? रेनबो कलर में ट्रक होता है। ट्रक येलो रखते हैं भाई, येलो भाई, तो येलो ट्रक चलेगा। ट्रक विच मारे गेड़िया BMW दी कारा। ट्रक BMW का कमेंट में बताओ, यस या नो लिख के कमेंट में जल्दी से जाओ। और प्लीज जाओ यार, इंस्टा पे भी फॉलो करो, मैंने बोला आपको। जाओ यार प्लीज। और मैं आजकल मेरी व्यूज भी ज्यादा नहीं आ रहे, मैं तभी कहती शेयर करो यार। भाई ट्रक की कितनी स्पीड है? भाई ट्रक की ये फुल स्पीड है। इतनी हमारी थार की ना 2400 की भी नहीं होती। इतनी हमारी थार की ना 10 स्पीड से सिर्फ ठुकरा के देखते ऊपर आवाज तो चीर फाड़ के ले गया। और तेरे आए चीर दे गए तो फुल स्पीड में ले जाते ठोक देते। बुगाटी के साथ चित्र उड़ाया इधर। ओ तेरी क्यों रहा है? तू गुलाटी खा रहा है? भाई मैंने एक समय ना ऐसे ही बोलते रहता था। तो वेलकम गाइस, कैसे स्लो, वेलकम टू माय न्यू वीडियो, ऐसे ही बोलते रहता था मैं वीडियो ऐसे खेलते खेलते। तब मैंने वीडियो बनाता था और आज मेरे चस्का पूरा हो गया। मैं वीडियो बनाने लगी सच्ची की गेमिंग के यार। अब जो ट्रेन में जाके बिठा देते हैं इसको। आए ये बंदे होते हैं फुटपाथ पे क्यों चलते हैं? कमेंट में बताना, सब कुछ कमेंट में बताना। मैं कुछ नहीं दूंगा, छोड़ो यार। BMW कार होंगी यार, ट्रक का दी बड़ी चुटकुले।
ओ मेरे सा दीवानी जल्दी थे रहा बात। ये पागल है क्या? फुटपाथ पे कौन चलता, रोड पे कौन चलता है? सब फुटपाथ पे चल रहे तो मैं भी चलता, इसमें क्या है? मैं बाबूरे गणपत राय वापटे, जिसको पढ़े अपने मालिक से जो छापटे और गाल में चिपक गया छपटे। मैं बाबूराव गणपत राय बापटे को चापटे को रोज के मारना जा रहा मैंने, वैसे मेरे मुंह से निकल रहा है। प्लीज उसके फैन मेरी वीडियो को देखना बंद मत कर देना। ओ गाइस, आज की वीडियो में हमने पता किया कि ट्रक का चिप कोड। आई होप आपको वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद आएगी तो प्लीज चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर देना। तब तक के लिए